Hi guys, this is Anshul Gupta here and I'm with Dr. Jeetu Mishra, Physiotherapy Center, Delhi. And I was here because of my back problem. I was facing a lot of back issues and my shoulder issues. And it's been 2 days since I've been here and I'm feeling really better. अच्छा अंशुल, Yeah, a great introduction. thank you sir. Finally, guys, अंशुल हमारे पास कल आया था. अंशुल बरेली से है और अंशुल की जो प्रॉब्लम थी बहुत ज़्यादा नहीं थी, बट ये परेशान बहुत ज़्यादा था. जितना हमने सोचा था उससे भी ज़्यादा. हाँ, और कितना फ़ायदा है आज दूसरे सेशन. मेरे को बहुत फायदा है एक्चुअली. मतलब जो प्रॉब्लम मेरे को यहाँ बैक में थी, आई यूज्ड टू फील एवरी टाइम जस्ट टेंशन ऑन माय स्पाइनल कॉर्ड एंड I was always in distress and I was started feeling कि मेरे को posture मेरा बिगड़ रहा है and चलने में problem हो रही है. But since yesterday what you did and today what you did, which was cupping and this acupuncture and then adjustments, there's a lot of difference. There's actually visible difference which I can feel. तो 2 दिन में जो फ़ायदा मिला, इनफैक्ट बोलूँगा एक ही दिन में जो फ़ायदा मिला, वो आपने आज तक जो दवाइयाँ खाई हैं. All I had was basically painkillers. So 2-3 दिन खाओ, जब तक दवाई खाओ तब तक सही लग रहा था. उसके बाद again back to the same problem. तो कल नींद भी अच्छी आई थी. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया. डीप स्लीप थी. Actually, I like slept the whole day like a baby. तो अंशुल तो कल वापस जाने वाला था, बट हमने इसको रोक लिया कि एक और दिन रुक जाओ. तो बरेली के लोगों के लिए कोई मैसेज? If you have any problems related to your body, especially बरेली में लोग अंग्रेजी नहीं समझेंगे. सर सब समझेंगे. अच्छा. बाकी वैसे आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम है अपनी बैक को लेके, इन जनरल आपके पूरे बॉडी के पोस्चर को लेके या दर्द को लेके, आई थिंक ही इज द गाय. ही इज एक्चुअली द वन स्टॉप सॉल्यूशन, आई वुड से. सो दोस्तों, मैं आपको अंशुल के ऊपर एडजस्टमेंट दिखाता हूँ. अंशुल की प्रॉब्लम मैंने डिस्क्राइब कर दी है. अंशुल को मैंने और भी कुछ चीज़ें बताई थी जो उसको फॉलो अप करेगा. अंशुल का आज बहुत फनी सा और बड़ा अमेजिंग सा क्वेश्चन था. ये कितने दिन में वापस प्रॉब्लम आ जाएगी? कि वापस तो नहीं आएगी. हाँ, मतलब वापस तो नहीं आएगी. मतलब आपने 2 दिन मेरे को एडजस्ट कर दिया, आई फील गुड. नाउ आई गो बैक टू बरेली एंड आई विल बी लाइक ओ शिट, अगेन वही प्रॉब्लम. तो मैंने क्या जवाब दिया था? हर चीज वापस आती है. जस्ट दैट यू हैव टू टेक केयर ऑफ योर बॉडी. लाइफस्टाइल चेंज बहुत जरूरी है. तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि बहुत जल्दी वापस आ जाएगी. हाँ, फायदा आपको मिला है, फायदा रहेगा. आपका काम अब चालू होता है कि आप अपनी एक्सरसाइज करना चालू करें और इसको बेटर करें. जो आप बहुत ज़्यादा सीवियर पेन में थे, उससे निकालना मेरा काम था. निकाल दिया सर, एक्चुअली निकाल दिया है ना. अब आप अपनी गाड़ी को खुद टेक ओवर करें. यस, है ना, और उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करें. डेफिनेटली. आओ अब मैं अंशुल का एडजस्टमेंट, तो अंशुल की मैं एक बार बैक आप लोगों को दिखा देता हूँ. कल के कंपैरिजन में इसकी बैक बहुत ज़्यादा स्ट्रेट नज़र आ रही है. टाइटनेस भी काफ़ी कम है, बट मैं लोअर बैक पे काफ़ी अभी भी मॉडरेटली टाइटनेस फील कर सकता हूँ. ऊपर की तरफ से आप देख सकते हैं कोई भी कर्वेचर नहीं है, क्लियर है, स्ट्रेट बैक है. गर्दन के आसपास भी जो मुझे फील हो रहा है ऐसी बहुत मैसिव टाइटनेस नहीं है. थोड़ा सा एरिया भी बहुत क्लीन है. और इसके प्रोनेशंस के बारे में कल मैंने एक्सप्लेन कर दिया था. ब्रीथ आउट, इजी इजी, रिलैक्स. स्टर्न करेंगे मेरी तरफ. वाओ, नीचे वाला पैर सीधा करेंगे. इजी, रिलैक्स. हार्ट ऑलरेडी खुली हुई है. नीचे वाला पैर सीधा. इजी, रिलैक्स. ये भी खुला हुआ है. वेरी गुड. स्ट्रेट रखेंगे. इजी, इजी. कितने सालों का अटका हुआ था ऐसा लग रहा है. बहुत ज्यादा. वाओ, आ जाओ. अब आई फील गुड. ये जो एडजस्टमेंट सर करते हैं आप,
इट्स अमेजिंग. मतलब आपको ऐसा लगता है कितने सालों का कुछ बॉडी में फंसा हुआ है, जॉइंट्स पे अटका हुआ है, एंड वो एकदम से निकल जाता है. एंड आई कुड फील कि पूरी बैक में यहाँ सिर तक मेरा ब्लड रश हो रहा है, एंड देयर इज मूवमेंट इन माई बॉडी राइट नाउ. आई कैन एक्चुअली फील माई बोन, एंड इट्स अमेजिंग. I think you guys should definitely check out Dr. Jeetu Mishra. He's gem of a doctor, and please subscribe to his channel and hit the like button and the bell icon. Thank you, friends. Keep watching. Thank you.